Hello, my dear students, how are you? I'm sure you must be in very high spirits. तो आओ शुरू करते हैं हम आज का वीडियो, वीडियो नंबर 9, हाई यील्ड पॉइंट्स सीरीज फॉर नीट एंड जेईई मेन एंड एडवांस्ड. एंड द टुडेज टॉपिक इज सर्कुलर मोशन. जैसे कि आप जानते हैं, जब कोई बॉडी सर्कल में मूव करती है तो उसका लीनियर मोशन भी होता है और उसका एंगुलर मोशन भी होता है. इसलिए उसकी दो तरह की डिस्प्लेसमेंट होती है, दो तरह की वेलोसिटी होती है, दो तरह की एक्सेलरेशन होती है, एक लीनियर और दूसरे एंगुलर. इफ़ एस इज़ द लीनियर डिस्प्लेसमेंट एंड थीटा इज़ द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ड्यूरिंग द सेम टाइम, देन द रिलेशन बिटवीन दीज टू इज एस इक्वल टू आर थीटा, वेयर आर इज़ द रेडियस ऑफ द सर्कल इन विच द बॉडी इज मूविंग. Similarly, the linear velocity is r radius into angular velocity. V is the linear velocity of the particle or the body, r is the radius of the circle, and omega is the angular velocity. And linear acceleration a equal to radius into angular acceleration alpha. Now, linear velocity is defined as the rate of change of angular displacement with time. If theta is the angular displacement of a body in time t, then the angular velocity omega is given by omega equal to theta over t. And if d theta is the small angular displacement in very small time dt, then the angular displacement is d theta by dt. If capital T is the time period of the body or the particle, time period ka matlab hota hai time taken to complete one rotation or revolution, वो है मान लो कैपिटल टी. और इस टाइम में जो एंगल कवर करना है उसने बॉडी ने या पार्टिकल ने, वो हो गया 360 डिग्री और 2 पाई रेडियन. तो इसका मतलब थीटा की जगह मैंने पुट कर दिया 2 पाई और टी की जगह पुट कर दिया कैपिटल टी, तो ओमेगा बन गया 2 पाई बाई कैपिटल टी. एंड इट इज़ ऑल्सो इक्वल टू 2 पाई एन, वेयर एन इज़ द फ्रीक्वेंसी ऑफ रोटेशन ऑफ द गिवन बॉडी. फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कि एक सेकेंड में कितने रोटेशन या रेवोल्यूशन पूरे कर रही है. तो मान लो एक सेकेंड में एन रोटेशन या रेवोल्यूशन पूरी करती है बॉडी, इसका मतलब एन रेवोल्यूशन पूरे करने में कितना टाइम लगा, एक सेकेंड. तो एक को पूरा करने में कितना लगा, वन बाई एन सेकेंड. और जितना एक रेवोल्यूशन को पूरा करने में टाइम लगता है, दैट इज़ नोन एज द टाइम पीरियड. तो टी आ गया वन बाई एन. तो यहाँ पे मैंने टी की जगह वन बाई एन पुट किया, तो ये बन गया टू बाई एन. अब एंगुलर वेलोसिटी के यूनिट होते हैं रेडियन पर सेकेंड. Then we come to angular acceleration. It is denoted by alpha and it is defined as the rate of change of angular velocity with time. If the angular velocity of a body changes from omega 1 to omega 2 in time small t, then alpha equal to omega 2 minus omega 1 by small t. And if the angular velocity of the body or the particle changes by a very small amount d omega in a very small interval of time dt, then alpha is also equal to d omega by dt. और क्योंकि omega ऊपर मैंने लिखा d theta by dt, तो जब यहाँ पर मैंने omega की जगह d theta by dt लिख दिया, तो यह बन गया d2 theta by dt square. That means angular acceleration is the first derivative of angular velocity with respect to time, or second derivative of angular displacement with respect to time, and the units of angular acceleration are radian per second square. Now we have equations of rotational motion. First is omega equal to omega 0 plus alpha t. Isme jo symbols hain, omega naught is the initial angular velocity, alpha is the uniform angular acceleration, t is time, and omega is the angular velocity of the body at any time t. And this equation of rotational motion is corresponding to the equation v equal to u plus a t in linear motion. Then the second equation is theta equal to omega naught t plus half alpha t square, where theta is the angle covered by the particle or the body in time t. And this relation is corresponding to the relation s equal to u t plus half a t square in linear motion. Then next is 2 alpha theta equal to omega square minus omega naught square. Here omega is the angular velocity when the particle or the body has angular displacement theta, and omega naught is the initial angular velocity. And this relation, this equation of rotational motion, is corresponding to the equation 2as equal to v square minus u square in linear motion. Then angle covered by the body or the particle in the nth second, that is theta nth equal to omega naught
plus alpha by 2 into 2n minus 1. And this relation is corresponding to the equation dn is equal to u plus a by 2 into 2n minus 1 in linear motion. अब याद रखना बेटा, जब भी कोई बॉडी सर्कल में मूव करे तो उसको एक फोर्स की जरूरत होती है जिसको सेंटर सीकिंग फोर्स या सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं. सेंट्रीपिटल मीन सेंटर लविंग फोर्स, और उसको कौन सी फोर्स बोलते हैं? सेंट्रीपिटल फोर्स. और उसके कारण जो एक्सेलरेशन पैदा होती है दैट इज़ कॉल्ड सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन. और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल फोर्स जो है इनकी डायरेक्शन हमेशा होती है अलोंग द रेडियस टुवर्ड्स द सेंटर. एंड द वैल्यू ऑफ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन गिवन इज गिवन बाई ए सी इक्वल टू वी स्क्वायर बाई आर. एंड बिकॉज वी इक्वल टू आर ओमेगा, तो अगर मैं वी की जगह आर ओमेगा पुट कर दूंगा तो ए सी इज ऑल्सो इक्वल टू आर ओमेगा स्क्वायर. नाउ यू नो दैट अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स सेकेंड लॉ ऑफ मोशन फोर्स होती है मास इंटू एक्सेलरेशन. तो इसलिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स बन गई वो बन गई एम वी स्क्वायर बाई आर इक्वल टू एम आर ओमेगा स्क्वायर. सो दीज आर द डिफरेंट फार्मूले फॉर द सेंट्रीपिटल फोर्स. बट रिमेंबर, सर्कुलर मोशन इज इम्पॉसिबल विदाउट द रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स. इफ ए बॉडी इज मूविंग इन ए सर्कल देन देर मस्ट बी सम सोर्स ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स. दैट मीन्स सम फोर्स मस्ट बी सप्लाइंग द नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स टू द बॉडी. फॉर एग्जाम्पल, इन द केस ऑफ ए प्लैनेट रिवॉल्विंग अराउंड द सन द नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स इज प्रोवाइडेड बाई द ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन द सन एंड द प्लैनेट. In the case of an electron revolving around the nucleus, the necessary centripetal force is provided by the electrostatic force of attraction exerted by the nucleus on the electron. Similarly, if we tie a stone to one end of a string, then revolve it in a horizontal circle, then the necessary centripetal force is provided by the tension in the string. Now, we have some very important point in uniform circular motion. सो पहला पॉइंट है कि स्पीड ऑफ द पार्टिकल रिमेन्स कॉन्स्टेंट. प्लीज़ नोट दिस, स्पीड सेम रहती है. और स्पीड का मतलब वी सेम रहता है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी सेम रहती है, तो इसलिए काइनेटिक एनर्जी भी सेम रहती है, हाफ एम वी स्क्वेयर भी सेम रहता है. लेकिन पोजिशन वैक्टर जो है उसका, सेकेंड इसका ये पॉइंट है, वो है द पोजिशन वैक्टर ऑफ द पार्टिकल एंड इट्स वेलोसिटी वैक्टर गो ऑन चेंजिंग कॉन्टीन्यूसली ऑल दो देयर मैग्नीट्यूड ऑल्सो रिमेन्स द सेम. अब आप कहेंगे ये फिर चेंज क्यों करते हैं, मैग्नीट्यूड सेम रहती है तो ये चेंज कैसे कर जाते हैं? तो उसका जवाब है क्योंकि जब कोई बॉडी सर्कल में मूव करती है तो किसी भी पॉइंट पे जो वेलोसिटी होती है दैट इज अलोंग द टेंजेंट टू द सर्कल एट दैट पॉइंट. और क्योंकि जब पॉइंट बदलेगा, पोजीशन बदलेगी पार्टिकल की, तो डायरेक्शन ऑफ टेंजेंट बदलती जाएगी, इसका मतलब डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी बदलती जाएगी. और जो रेडियस वैक्टर होता है दैट इज द वैक्टर ज्वाइनिंग द सेंटर ऑफ द सर्कल विद द पोजिशन ऑफ द पार्टिकल. तो क्योंकि पोजिशन बदलती है तो इसका मतलब रेडियस वैक्टर की डायरेक्शन भी बदलती है. प्लीज़ रिमेंबर दिस. देन सेंटीपिटल एक्सेलरेशन एंड हेंस सेंटीपिटल फोर्स आर ऑलवेज डायरेक्टेड टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कल. ये मैंने आपको पहले ही बताया, इसको सेंटर सीकिंग या सेंटर लविंग फोर्स कहते इसलिए हैं कि इस फोर्स की जो सेंट्रीपिटल फोर्स है इट इज़ ऑलवेज अलोंग द रेडियस एंड इज डायरेक्टेड टुवर्ड द सेंटर. और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी वैसे ही होगी अलोंग द रेडियस टुवर्ड्स द सेंटर. देन पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर ऑफ द पार्टिकल इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द वेलोसिटी वेक्टर. क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर होता है अलोंग द टेंजेंट और पोजीशन वेक्टर अलोंग द रेडियस. और आपने ज्योमेट्री में पढ़ा है कि रेडियस और टेंजेंट में कितना एंगल होता है? 90 डिग्री. तो इसलिए वो परपेंडिकुलर होते हैं. देयरफॉर अगर हमें वो पूछे व्हाट इज़ द वैल्यू ऑफ आर डॉट वी, और आपको मैंने बताया था वेक्टर्स वाले केस में के डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू ऑर्थोगोनल वेक्टर्स इज ज़ीरो. और ऑर्थोगोनल वैक्टर कौन से होते हैं? विच आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर. देन वेलोसिटी वैक्टर वी इज ऑलवेज परपेंडिकुलर द एक्सेलरेशन वैक्टर ए. यहाँ भी वही बात, वेलोसिटी इज अलोंग द टेंजेंट एट एनी पोजीशन एंड एक्सेलरेशन इज अलोंग द रेडियस. सो देयरफॉर एंगल बिटवीन वी वेक्टर एंड ए वेक्टर इज आल्सो 90 डिग्री एंड हेंस द डॉट प्रोडक्ट ऑफ वी एंड ए इज आल्सो जीरो. प्लीज रिमेंबर दिस. देन द डायरेक्शन ऑफ आर वेक्टर दैट मीन पोजीशन वेक्टर
इज अपोजिट टू दैट ऑफ द सेंटीपीटल एक्सेलरेशन ए सी, क्योंकि ए सी के सिर्फ होता है डायरेक्टेड टूवर्ड्स दी सेंटर और रेडियस वेक्टर इज डायरेक्टेड टूवर्ड्स दी गिवन पॉइंट, दैट मीन्स दे आर इन द अपोजिट डायरेक्शन. तो अगर आपको ये कोई पूछ ले कि वाट इज एंगल बिटवीन पोजिशन वैक्टर एंड सेंटीपीटल एक्सेलरेशन वैक्टर, तो आपने कहना 180 degree. देन रिमेंबर द वर्क डन बाई द सेंटीपीटल फोर्स इज जीरो. वाई जीरो? बिकॉज द सेंटीपीटल फोर्स and the displacement are perpendicular to each other and therefore their dot product is zero. That means the work done, because work done is the dot product of force and displacement, that is also zero. Aur fir maine aapko shuru mein pehle point mein bataya tha ki speed jo hai particle ki jab वो मूव करता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होता है उसका, तो स्पीड सेम रहती है, वी सेम रहता है, मैग्नीट्यूड ऑफ वी सेम रहती है, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी भी सेम रहती है. और एक बात और याद रखो, बेशक हम इसको कहते हैं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, बट इट इज़ एक्सेलरेटेड मोशन. वाई एक्सेलरेटेड? क्योंकि आपको पता कि वेलोसिटी एक वेक्टर है. जब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होता है तो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी यानी कि स्पीड तो चेंज नहीं करती, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज करती है फ्रॉम पॉइंट टू पॉइंट. और अगर किसी वेक्टर की मैग्नीट्यूड बदल जाए या डायरेक्शन बदल जाए या दोनों बदलें, तो वो वेक्टर बदल जाता है. तो क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर की यहाँ पे मैग्नीट्यूड तो सेम रहती है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, लेकिन डायरेक्शन लगातार बदलती है, इसलिए हम इसको बोलते हैं कि ये एक एक्सेलरेटेड मोशन है. अब आ गया नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. क्या फ़र्क है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन नॉन यूनिफॉर्म में? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में सिर्फ एक एक्सेलरेशन या एक फोर्स होती है, जिसको हम बोलते हैं सेंटीपीटल एक्सेलरेशन, और फोर्स को बोलते हैं सेंटीपीटल फोर्स, विच एक्ट अलोंग द रेडियस एंड आर डायरेक्टेड टूवर्ड द सेंटर ऑफ द सर्कल. लेकिन नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी भी चेंज करती है. वो क्यों करती है? क्योंकि एक और फोर्स लगती है बॉडी पे अलोंग दी टेंजेंट, जिसको हम टेंजेंशियल फोर्स भी कह सकते हैं. इसलिए इस केस में टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी होती है, यानी कि दो एक्सेलरेशन होती हैं, एक सेंटीपीटल एक्सेलरेशन डिनोटेड बाय एसी और दूसरी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन डिनोटेड बाय एटी. एंड द इफेक्टिव और द रिजल्टेंट और द नेट एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी और द पार्टिकल एट एनी इंस्टेंट इज द रिजल्टेंट ऑफ ए सी एंड ए टी. दैट मीन्स इट इज़ द वैक्टर सम ऑफ ए सी एंड ए टी. और क्योंकि ए सी इज अलॉन्ग द रेडियस, ए टी इज अलॉन्ग द टेंजेंट, तो कितना एंगल हो गया दोनों में? 90 degree. और आपको पता है जब दो वैक्टर्स में एंगल 90 degree हो तो उनका रिजल्टेंट आ जाता है अंडर रूट ऑफ वन वैक्टर स्क्वेयर, उसकी मैग्नीट्यूड प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ सेकेंड वैक्टर स्क्वेयर. तो यहाँ पर जो नेट एक्सेलरेशन होगी उसकी मैग्नीट्यूड ए मॉड या सिंपली ए, दैट विल बी इक्वल टू ए सी स्क्वेयर प्लस ए टी स्क्वेयर. और क्योंकि एक्सेलरेशन वैक्टर क्वान्टिटी है, इसकी डायरेक्शन भी पता होनी चाहिए. तो मान लो ये जो एक्सेलरेशन है इट मेक्स एन एंगल बीटा विद ए सी, तो अकॉर्डिंग टू पैरेललोग्राम लॉ ऑफ वैक्टर्स टेंजेंट बीटा विल बी इक्वल टू ए टी डिवाइडेड बाई ए सी. और अगर एंगल बीटा यहाँ पर मैंने ए सी के साथ लिया तो ए टेंजेंट बीटा ए टी ओवर ए सी आया, और अगर ये एंगल बीटा ए टी के साथ हो तो टेंजेंट बीटा आ जाएगा ए सी ओवर ए टी. हम जिसके साथ मर्जी ले सकते हैं. अब आ गई, ये तो हो गया सेंटीपीटल फोर्स और नॉन यूनिफॉर्म मोशन में दो तरह की एक्सेलरेशन का और रिजल्टेंट एक्सेलरेशन का. अब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किसको कहते हैं? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज रिएक्शन ऑफ द सेंट्रीपीटल फोर्स. जो सेंट्रीपीटल फोर्स है ये रियल फोर्स है, इट एक्ट्स अलोंग द रेडियस एंड इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर. इसके बिना सर्कुलर मोशन पॉसिबल नहीं है. लेकिन जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो जिस तरफ यानी कि टुवर्ड्स द सेंटर डायरेक्शन होती है सेंट्रीपीटल फोर्स की, तो उसके उल्ट होती है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की. नाउ वी हैव सम करेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. नंबर वन, इट इज़ नॉट ए रियल फोर्स. अभी मैंने आपको बताया सेंट्रीपीटल फोर्स इज ए रियल फोर्स, बट सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज नॉट ए रियल फोर्स. इन फैक्ट इट इज़ ए सूडो फोर्स. देन द सेकेंड करेक्टरिस्टिक इज इट डज नॉट अराइज ड्यू टू आइदर ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और न्यूक्लियर इंट्रैक्शन. अभी मैंने आपको बताया था कि सेंट्रीपीटल फोर्स के बिना सर्कुलर मोशन पॉसिबल नहीं, और फिर मैंने आपको एग्जांपल्स दी थी ऑफ ए प्लैनेट रिवॉल्विंग अराउंड द सन, ऑफ एन इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस, ऑफ ए स्टोन बीइंग रोटेटेड इन ए हॉरिजॉन्टल सर्कल टाइड टू ए स्ट्रिंग. तो उसमें मैंने बताया कि व्हाट इज़ द सोर्स ऑफ सेंट्रीपीटल फोर्स, लेकिन इसमें कोई ऐसा सोर्स नहीं है. इट इज़ सिंपली द रिएक्शन ऑफ द
centripetal force, then it has no independent existence. It has no independent existence. इसकी अपनी कोई, ये तभी लगती है जब centripetal acceleration होगी, अपने आप नहीं कुछ भी होता ये. Then next is it does not act in an inertial frame. आपको पता है दो तरह के frames of reference, एक inertial दूसरा non inertial. तो inertial frame में कोई centrifugal force नहीं लगती. It acts only in the non-inertial frame. Please remember this. अगर आपसे कोई पूछ ले कि क्या centrifugal force inertial frame में act करती है, तो आपने जवाब देना no. और अगर पूछे non-inertial में, तो आपने कहना है yes. Then the centripetal and the centrifugal forces do not constitute action and reaction pair. They do not constitute. अगर ऐसा होता तो वो एक दूसरे को कैंसिल करती और बॉडी होती इक्विलिब्रियम में, लेकिन ऐसा नहीं है. दे आर नॉट ए पेयर ऑफ एक्शन एंड रिएक्शन फोर्सेज. देन द मैग्नीट्यूड ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज इक्वल टू दैट ऑफ द सेंट्रीपिटल फोर्स. इनकी मैग्नीट्यूड दोनों की बराबर होती है. नेक्स्ट इज इट इज डायरेक्टेड अपोजिट टू द सेंट्रीपिटल फोर्स. इसकी डायरेक्शन होती है अपोजिट टू द सेंट्रीपिटल फोर्स. अब बहुत सी मशीन्स या डिवाइसेज होती हैं जिनकी वर्किंग जो है दैट डिपेंड्स अपॉन द सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आई होप यू मस्ट हैव एंजॉयड माय लेक्चर. प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल. स्टे होम, स्टे सेफ. थैंक यू वेरी मच.